आपके सामने दमे का एक नुस्खा पेश करने जा रहा हूँ। अंजीर का फल जीरे के साथ खाने से दमा, खांसी, ताप तिल्ली की सूजन, सीने का दर्द हो, गुर्दे का दुबलापन, बूंद बूंद पेशाब टपकने को बहुत ही गुणकारी है। अगर किसी तरह हमें ताज़ा फल नहीं मिलता तो सूखा फल पंसारी से ले लें। 10-10 ग्राम लें। आधा आधा चम्मच पानी से लें, जिससे दमा, खांसी, ताप तिल्ली की सूजन, सीने का दर्द, गुर्दे का दुबलापन, बूंद बूंद पेशाब होना सबके लिए लाभकारी है। नमस्कार।